चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। जनता माफ नहीं करेगी। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं नहीं दीदी वाह दीदी, दीदी दीदी। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। अब तो सच बोल दे भोसड़ी के। क्या बोला तूने? सही पकड़े हैं। ओ भाई ये क्या है? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। तो क्या नाचो मैं? हाय हाय इतना सुकून। अरे हाँ भाई हाँ। अच्छा हमको सिखा रिया है। तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ये का बवासीर बना दिए हो? देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो। कैसा लगा मेरा मजाक? कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। शर्म करो, भगवान से डरो भोसड़ी वालों, भगवान से डरो। अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। 150 रुपया देगा। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। बात तो सही है। जान दे देंगे इसके लिए, क्या बात कर रहे हो आप? टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोना। इस बेचारे का कोई कसूर नहीं। आज ही बदल लिया साला। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। क्या बढ़िया था गुरु। को शेट ठोक लीजिए, महाकाल का ठोक लीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।